मैं डॉक्टर आर के यादव, एलर्जी होम्यो क्लिनिक लंका वाराणसी से। आज मैं जिस विषय पे बात करने जा रहा हूँ वो बहुत बड़ी समस्या है, मगर सभी लोग इसको केयर नहीं करते हैं। वो है खर्राटे, स्नोरिंग आना। ये आज के समय में बहुत ही तेज़ी से ये बढ़ता जा रहा है। लगभग पूरी दुनिया में 1 मिलियन से भी ज़्यादा लोग इससे सफ़र कर रहे हैं, मगर इसकी एक अच्छी जागरूकता नहीं होने की वजह से लोगों को समझ में नहीं आता है कि ये बीमारी है या आम बात है। लोग अक्सर इसको समझते हैं कि ये आम बात है और थक जाने की वजह से इस तरह से ये हमें खर्राटे आती है, मगर नहीं, ये खर्राटे आना भी एक बीमारी है। आज पूरी दुनिया में हमारा भारत जो है चौथे स्थान पे है स्नोरिंग के में। और इसके होने के कई सारे कारण होते हैं, मगर मेरा काम ज़्यादा एलर्जी के ऊपर है तो मैं सिर्फ एलर्जी के ऊपर ही चर्चा करूंगा। एलर्जी भी एक बहुत बड़ा कारण है जिसकी वजह से खर्राटे आते हैं लोगों को। एलर्जी में क्या होता है इसमें कि जिन पेशेंट के नेजल पॉलिप, नाक के अंदर मांस होते हैं, वो बढ़ जाते हैं। जिन लोगों के फिर टॉन्सिल बढ़ जाते हैं, जिन लोगों के भी पैलेट्स जो हैवीनेस हो जाते हैं, जिन लोगों के उबला जो होते हैं वो बड़े हो जाते हैं, जिन लोगों के टंग भी मोटे हो जाते हैं, इन लोगों के भी ऊपर असर आता है स्नोरिंग का, खर्राटे आने का। और ये खर्राटे जब आता है तो इससे जो है सबसे ज्यादा उसके पास रहने वालों को असर पड़ता है। अच्छा, हम लोग ये भी सोचेंगे कि खर्राटे आना बीमारी थोड़ी ना है, अगर है तो क्या दिक्कत की बात है, किसी को भी परेशानी होगा, हमें क्या मतलब है, तो इससे तो कोई ऐसा, मगर नहीं। बहुत लोगों के खर्राटे आना भी एक बहुत बड़ी बीमारी है और इसके वजह से आपको स्ट्रोक आ सकता है, हाई ब्लड प्रेशर हो सकता है, नींद पूरी नहीं आएगी। ऐसे लोग हमेशा सुबह उठने के बाद पूरी दिन सोते रहते हैं, उनकी एक्सीडेंट हो सकती है। गाड़ी चलाने के बाद जो है आपको डायबिटिक आप हो सकते हैं, कई तरह की समस्या जो है, आपका सेक्सुअल पावर कम हो सकता है, कई सारी समस्याएं हो सकती हैं। इसलिए इसको ठीक होना भी बहुत जरूरी है। मगर जिन लोगों को एलर्जी है उनके नेजल पॉलिप बढ़ जाते हैं। नेजल पॉलिप बढ़ जाने की वजह से, टॉन्सिल बढ़ जाने की वजह से, उबला बढ़ जाने की वजह से, पैलेट हैवीनेस हो जाने की वजह से भी उनको खर्राटे आना चालू हो जाता है। तो इसका जो है होम्योपैथ में बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है और इसमें जो है अच्छा ये है कि हमें कोई सर्जरी करना नहीं पड़ता है। हम होम्योपैथ दवा खा करके ये खर्राटे को ठीक कर सकते हैं। इसमें कई सारी और चीजें हैं जो हम लोग समझ नहीं पाते हैं। एक तरह से ये देखा जाए तो जो हमारे एयर पासेस होते हैं, एयर पासेस जो होते हैं, जब हम सांस लेते हैं तो रात को हमारी बॉडी पूरी रिलैक्स हो जाती है। रिलैक्स होने की वजह से और वहाँ की जो भी चीज़ें वो फैल जाते हैं, तो जो हम सांस लेते हैं तो वहाँ फिर वो वाइब्रेट तैयार होता है। तो वाइब्रेशन जो है वही जो है खर्राटे हैं आपके जो है। तो इसमें जो है जितने भी एलर्जेटिक के पेशेंट हैं उनको खर्राटे आते हैं तो वो हमारे यहाँ होम्योपैथ ट्रीटमेंट के द्वारा वो ठीक हो जाते हैं। और ये बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि ये बाकी और जगह इसकी प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं है। कुछ लोग इसमें मशीन लगा करके सोते हैं, बहुत छोटे छोटे आते हैं उसको, मगर ये प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं है। होम्योपैथ में इसके लिए बेस्ट मेडिसिन है और उसको हम लोग ठीक कर सकते हैं। और यहाँ एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा, जिन भी लोगों को इस तरह की है प्रॉब्लम, खर्राटे आती हैं, उनके लिए अनुलोम विलोम योगा बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। उसको वो करें, उनको बहुत अच्छा आराम मिलेगा और होम्योपैथ दवा का ट्रीटमेंट लें, बहुत अच्छे से ठीक हो जाता है। इसके कई सारे कारण होते हैं, मगर एलर्जी के पेशेंट सबसे ज़्यादा ग्रसित होते हैं नेजल पॉलिप की वजह से और कई कारणों से। इसलिए जितने भी एलर्जी के पेशेंट हैं, अगर उनको खर्राटे आते हैं तो हमारे एलर्जी होम्यो क्लिनिक में कांटेक्ट करें और ट्रीटमेंट लें, वो ठीक हो जाएंगे। धन्यवाद दोस्तों।